Hello guys, welcome back to my channel. Today we will discuss a new term that is endangered animals. Endangered animals कौन से होते हैं? Endangered animals are those species that are in danger of going extinct and need protection in order to survive. Endangered animals वो species होती हैं जो कि ख़त्म होने की कगार पे होती हैं और उनको जो है वो सर्वाइव करने के लिए कुछ प्रोटेक्शंस की नीड होती है. In the world today, about 19,000 species of plant and 5,000 species of animals are in danger of extinction. और वर्ल्ड में आज जो है वो 19,000 स्पीशीज़ प्लांट की और 5,000 स्पीशीज़ एनिमल्स की जो हैं वो ख़त्म होने की कगार पे हैं. इन आर कंट्री आर नेशनल एनिमल टाइगर इज़ वन सच एनिमल. और हमारी कंट्री में हमारा जो नेशनल एनिमल है टाइगर वो भी endangered animals में आता है. Various measures are being undertaken worldwide to help survival of endangered species. और बहुत सारे जो हैं वो मेजर्स लिए जा रहे हैं वर्ल्ड वाइड ताकि जो endangered species endangered animals हैं उनको बचाया जा सके. प्रोटेक्टेड एरियाज़ आर क्रिएटेड एज वन ऑफ द मेजर. और इनके लिए कुछ जगहें जो हैं वो बनाई गई हैं जहाँ पर ये आराम से रह सकें इनके अकॉर्डिंग. दीज इंक्लूड पार्क्स, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ एंड अदर रिज़र्व. जैसे कि पार्क हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ हैं और अदर दूसरे रिज़र्व जो बने हुए हैं. नेम ऑफ सम स्पीशीज़ ऑफ इंडेंजर्ड एनिमल्स आर गिवन बिलो. यहाँ पर आपको कुछ इंडेंजर्ड स्पीशीज़ के नाम दिए गए हैं. चीता, लेपर्ड, गोरिल्ला, वाइट राइनोसोरस, पांडा, ब्लू व्हेल, प्रेरीज डॉग, ऑरेंगटन, अफ्रीकन एलिफेंट, अमेरिकन बाइसन. ये सब क्या हैं? इंडेंजर्ड स्पीशीज़ हैं. This is done for today. We'll meet you in the next class with the next topic. I hope you will like it and subscribe my channel. Thank you.